ज्या प्रकारे बांगलादेश मध्ये कर्फ्यू लागला होता वातावरण पूर्णपणे चिघळलेलं आहे परिस्थिती नियंत्रणाबाहेर गेली आहे आणि हिंदूंवर पण अत्याचार होत आहेत हिंसा इथे घडते माणसाची नेमकी काय भूमिका आहे मला एक स्पष्ट इशारा द्यावासा वाटतो की जर अशा प्रकारे हिंदूंना जाणीवपूर्वक जर बांगलादेशमध्ये टार्गेट केलं जात असेल तर इथे मुंबईत असेल महाराष्ट्रात असेल अख्ख्या देशभरात असेल खूप इलिगल बांगलादेशी घुसलेले आहेत आणि ते पोलिसांनाही माहिती आहे आपल्याला माहित असेल तर गेल्याच महिन्याभरात महिन्यामध्ये काहीतरी छत्तीस बांगलादेशी नागरिकांना पकडून परत पाठवलं होतं मग आम्हाला मनसे म्हणून ही शोध मोहीम घ्यावी लागेल हे इलिगल बांगलादेशी कोण घुसलेत आणि मग त्यांना चोपून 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 आम्हाला तिकडे बांगलादेशला परत पाठवावं लागेल हिंदूंवर अत्याचार झालेला सण होणार नाही मग त्याच पद्धतीने इथे जर त्यांना त्याची झळ बसली इथले जे घुसलेले बांगलादेशी आहेत त्यांना मग त्याची जबाबदारी मनसेची राहणार नाही संदीप भाई बांग्लादेश में जो अराजकता फैली हुई है हिंदू मंदिरों को निशाना बनाया जा रहा है एक करोड़ हिंदू वहां रहते हैं हिंदू लोगों को निशाना बनाया जा रहा है महाराष्ट्र निर्माण सेना की इस पर क्या भूमिका है देखिए ऐसा है कि वहां पे जो हिंदू रह रहे हैं वो लीगल है सर उनके ऊपर अगर जो अत्याचार हो रहा है तो यहाँ मुंबई हो महाराष्ट्र हो, हो देश में कहीं भी हो बहुत सारे इन इमिग्रेंट बांग्लादेशी घुसे हुए हैं हमको उन्हें ढूंढ ढूंढ के करना पड़ेगा मन से फिर उनको वापस बांग्लादेश भेजना पड़ेगा इस बात का वो ध्यान स्टाइल से आपका क्या जिक्र है कि बांग्लादेशी नागरिक सबको सब मालूम है हमारी स्टाइल क्या है और ज्यादा विस्तार से बताने की जरूरत है मुंबई में अवैध बांग्लादेशी रहते समय समय पर पुलिस कार्रवाई करती है पिछले महीने कुछ छत्तीस बांग्लादेशियों को पकड़ा गया पकड़ा गया था उनको वापिस भेजा गया तो हमको पुलिस को साथ लेके ये मुहिम करनी पड़ेगी और फिर ढूंढ ढूंढ के उन्हें वापस भेजना पड़ेगा ये बात भी सरकार ने ध्यान में रखनी चाहिए संदीप भाई एक सलमान खुर्शीद पूर्व विदेश मंत्री रह चुके हैं उनका कहना है कि जो हालत बांग्लादेश की हुई है वही हालत भारत में भी होगी ऐसा आपको लगता है उनके बयान को कैसे लगता, लगता है? है भारत में एक सक्षम लोकशाही है लोकशाही को मानने वाला बहुत बड़ा वर्ग है ऐसे विचार कुर्चित साहब के ही हो सकते हैं और जो कुर्चित बनने जा रहे हैं इसे राउत साहब के हो सकते <laughs>